हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल फैमिली फंडा सॉल्यूशन पर। फ्रेंड, मैं हूं नीलम। और फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी रेमेडी के बारे में बताने वाली हूं जिसका 1 चम्मच अगर आप खा लेंगे सप्ताह में सिर्फ एक बार, अगर उसका 1 चम्मच आप खा लेंगे तो आपके शरीर से कई सारी बीमारियां खत्म हो जाएंगी, कई सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी फ्रेंड। और इस चीज़ का इस्तेमाल सिर्फ बड़े ही नहीं, बच्चे भी कर सकते हैं। और इसको सिर्फ सप्ताह में एक बार ही यूज करना है। और बहुत ही प्रभावशाली ये औषधि है, बहुत ही प्रभावशाली ये रेमेडी है फ्रेंड। और अक्सर घरों में आसानी से मिल जाती है, हमारे किचन की ही सामग्री है। और ये हमारे कई सारी समस्याओं को दूर करने में कारगर होती है। ये हमारे कई तरह की बीमारियों को दूर करने में कारगर होती है। पर आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ खास ऐसी समस्याओं के बारे में बताने वाली हूँ जिसको ये औषधि बहुत ही आसानी से ठीक कर देती है। और इस औषधि को आपको सिर्फ सप्ताह में एक बार ही 1 चम्मच लेना होगा। तो फ्रेंड, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बिल को जरूर दबाएं ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें आपको उसकी जानकारी मिल जाए। और फ्रेंड, वीडियो के बारे में जो भी आपकी सलाह है या आपको वीडियो पसंद आता है या नहीं पसंद आता है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं फ्रेंड। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड, आज जो रेमेडी की मैं बात करने वाली हूँ वो रेमेडी है अजवाइन। इसे थाइम भी कहते हैं। अजवाइन अक्सर हमारी किचन में बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाती है और इसका हमारे खाने पीने में अक्सर इस्तेमाल होता है। ये हमारे पेट के कई तरह के विकारों को दूर करने में, गैस को दूर करने में बहुत ज़्यादा कारगर होती है। तो फ्रेंड, चलिए बात कर लेते हैं अजवाइन की प्रकृति यानी कि इसके गुण के बारे में। इसके गुण क्या होते हैं? तो फ्रेंड, अजवाइन पाचक होती है, रुचिकर होती है, तीक्ष्ण, गर्म, चटपटी, कड़वी और पित्तवर्धक होती है। पाचन औषधि के रूप में ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान रखती है। ये अकेले यानी कि फ्रेंड, अजवाइन अकेले सैकड़ों प्रकार के अन्न को पचाने की क्षमता रखती है। अजवाइन इतनी ज़्यादा कारगर, इतनी ज़्यादा फायदेमंद होती है फ्रेंड। तो अजवाइन का हमको किस तरह से इस्तेमाल करना है और इससे हमको क्या क्या लाभ होने वाला है इसकी हम बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड, अगर आपके शरीर में हमेशा दर्द बना रहता है यानी कि बदन दर्द आपको रहता है, कमर में अक्सर दर्द रहता है, आपके घुटनों में दर्द होता है, कब्ज, गैस और पेट में दर्द की जैसी समस्या रहती है, आपको अक्सर सर्दी जुकाम और खांसी की जैसी समस्याएं हो जाती हैं, तो इसके लिए अजवाइन बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है फ्रेंड। अजवाइन आपकी इस समस्या को बहुत ही जल्द से दूर कर देगा। कुछ दिनों तक आप अजवाइन का इस्तेमाल कर लें, आपको इस समस्या से फ्रेंड निजात मिल जाएगी। और अगर बच्चों को सर्दी जुकाम खांसी जैसी समस्याएं होती हैं तो आप उनको भी इस चीज़ को इस्तेमाल करवा सकते हैं, जो बच्चे इसको आसानी से खा सके उन्हीं बच्चों को आपको देना है, ज़्यादा छोटे बच्चों को आपको नहीं देना। आप जैसे जिन लोगों को अक्सर सर्दियों में सर्दी जुकाम और खांसी की समस्या हो जाती है फ्रेंड, उनके लिए ये नुस्खा बहुत ही रामबाण है। और जिनको सर्दियों में घुटनों में अक्सर दर्द बना रहता है और सर्दियों में उनका शरीर पूरा सर्दी के कारण अकड़ा रहता है और उन्हें दर्द होता रहता है, उनके लिए भी बहुत ही रामबाण नुस्खा है फ्रेंड। तो चलिए इसको किस तरह से यूज करना है हम इसकी बात कर लेते हैं। फ्रेंड, अजवाइन को 1 छोटा चम्मच यानी कि 5 ग्राम की अजवाइन की मात्रा लेनी है और इसे मुंह में रखकर पानी के साथ निगल लेना है, चबाना नहीं है फ्रेंड। इसको 1 छोटा चम्मच अजवाइन हमें लेकर पानी के साथ निगल लेना है। सप्ताह में सिर्फ एक बार ये प्रयोग करना है। इससे हमारी खांसी, बदन दर्द, सर्दी जुकाम, कमर दर्द, शरीर की जकड़न, शरीर का दर्द, पेट का दर्द, कब्जियत, गैस जैसी समस्याएं और घुटनों का दर्द बिल्कुल दूर हो जाता है। सिर्फ एक सप्ताह में एक बार खाने से फ्रेंड ऐसा नहीं होता है, आपको तब तक इस्तेमाल करना है जब तक आपकी ये समस्या दूर ना हो जाए। पर इसको सप्ताह में सिर्फ एक बार ही खाना है। सप्ताह में एक बार खाना है, फिर दूसरे सप्ताह में फिर एक बार खाना है, फिर तीसरे सप्ताह में फिर से एक बार खाना है। इसी तरह से आपको तब तक ये खाना है जब तक आपको आपकी समस्या से निजात न मिल जाए। छोटे बच्चों को आपको 2 ग्राम अजवाइन देनी है यानी कि 1 छोटा चम्मच से आधा चम्मच। और जिन बच्चों को अक्सर सर्दी जुकाम खांसी और अपच जैसी समस्याएं हो जाती हैं, पेट में दर्द और गैस जैसी समस्याएं हो जाती हैं, उन बच्चों को 2 ग्राम की मात्रा में यानी कि 1 छोटा चम्मच से आधा चम्मच यानी कि 2 ग्राम की मात्रा में आपको बच्चे को मुंह में रखकर पानी के साथ निगलने के लिए देना है। इससे छोटे बच्चों की भी सर्दी जुकाम खांसी जैसी समस्याएं दूर हो जाएंगी। जो बच्चे इसको आसानी से निगल सके उन्हीं बच्चों को ये देना है, ज़्यादा छोटे बच्चों को इसका प्रयोग नहीं करवाना है फ्रेंड। इसे बच्चे से लेकर बूढ़े तक इस्तेमाल कर सकते हैं। और क्वांटिटी जैसा कि मैंने बताया, बड़े लोगों के लिए 1 छोटा चम्मच यानी कि 5 ग्राम, छोटे बच्चे जैसे कि 8 से लेकर 12 साल की उम्र के हैं उन्हें 2 ग्राम यानी आधा छोटा चम्मच की मात्रा में देना है फ्रेंड। और इसका आपको तब तक इस्तेमाल करना है जब तक आपको सर्दी, जब तक आपकी समस्या खत्म नहीं हो जाती।
तब तक आपको सप्ताह में इसको एक बार रिपीट करते हुए इस्तेमाल करते रहना है। पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बिल को भी दबाएं और आपका जो भी सवाल या सुझाव है प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।